हॉट नाइट्स आर कोल्ड, यानी कि जब दिन जो हैं वो गर्म हो, यानी गर्मी हो, शिद्दत हो गर्मी की, और रात जो है वो रातें यानी ठंडी हो, तो तब जो है एक बहुत बड़ी रेमेडी है होम्योपैथिक की, डलका मारा रेमेडी के बड़े अच्छे असरात हैं। इस सीज़न में नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, खांसी, जो भी मसाइल हैं, गले का ख़राब हो जाना, सोर थ्रोट, कुछ भी है, इवन दैट कि इसमें आप आंख बंद करके होम्योपैथिक रेमेडी जो सीजनल रेमेडी है डलका मारा, वो 30 में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बहुत अच्छे नताइज हैं, और ये जो छोटे मोटे मसाइल हैं, एक्यूट प्रॉब्लम्स जो हैं जिनमें आपको कफ, स्नीजिंग, फ्लू, इसके अलावा सोर थ्रोट, फीवर, ये सारे क्या हैं, इसी के मुतल्लिक़ हैं, और ये सीजनल रेमेडी इनको ठीक करती है। दोस्तों, मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।